जैसा आप लोग देख सकते हैं, लोगों ने अपने अपने हिसाब से तैयारियां स्टार्ट कर दी हैं। यहाँ पे हर जगह लाइट्स स्टार्ट हो रहे हैं, दिए जल रहे हैं। कई लोग लाइट्स ऑफ भी ऑलरेडी कर चुके हैं कितने सारे घरों में। तो दोस्तों, मैं भी जा रहा हूँ अपनी लाइट्स ऑफ करने। ये छोटा सा रूम है, रूम टूर बाद में होगा। तो हमने भी लाइट्स कर दी हैं ऑफ। मेरा ये पीसी है, ये ऑफ कभी नहीं होता है, मगर मैं स्लाइटली इसको कुछ नहीं दिख रहा। मॉम बुला रही हैं, तो चलते हैं और मैं आपको बाकी की टूर रेडी दिखाता हूँ। ये अंकित जी दिया जलाते हुए। बिल्कुल बिल्कुल। दिए से दिया जलाया जा रहा है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, सब लोग लगे पड़े हैं दिया जलाने में, बैक टू बैक। सबके घरों में लाइट दिया जल चुके हैं। अब बस वेट है सबको 9 बजने का। और कई जगह अगर आप देख सकते हो अभी पटाखे भी जलाए जा रहे हैं। सॉरी, अभी स्क्रीन नहीं, देखिए सामने पटाखे भी शॉट हो जा रहे हैं। तो हम लोग धीरे अब इसको नेक्स्ट लेवल पे लेके जाएं। लाइक दिवाली सेलिब्रेशन यहाँ पे चल रहा है। और ये हैं अंकित जी, कुछ बोलना चाहेंगे जी आप? बिल्कुल नहीं, कोरोना मुक्त भारत। कोरोना मुक्त भारत, लेट्स सी कब होता है। दिए की बात हुई थी, मगर लोग पटाखे उठाके सब जला रहे हैं, देख सकते हैं। मुझे खुद एक्सटर्नल फ्लैश यूज़ करना पड़ा दूसरे के फ़ोन का। लेट्स सी कैसा जाता है। 9 बजने में कितना टाइम है? आई होप ज़्यादा टाइम तो नहीं बचा है। अंकित कितना टाइम बचा है? 9 बजे, 9:02 हो चुका है, बट लाइट्स ऑफ हो चुके हैं। कुछ घरों के बाकी हैं, मोस्टली सारे लाइट्स ऑफ हो चुके हैं। तो चलिए मैं अब तक कैमरा स्विच करता हूँ। देखिए ऑलमोस्ट हर जगह के लाइट्स ऑफ हो चुके हैं, बस ये स्ट्रीट लाइट्स ऑन है। काफ़ी अच्छा लग रहा है, बस काफ़ी अच्छी यूनिटी दिख रही है सारे लोगों में। हिंदू हैं, मुस्लिम, उन्होंने साथ में मिलके सेलिब्रेट किया। लोग तो देखिए फ्लैश जला रहे हैं। प्लस सब इंसान अपने वे में सेलिब्रेट करने की कोशिश कर रहा है। पटाखे जल रहे हैं, काफ़ी अच्छा माहौल है। तो जैसा देख सकते अभी भी हर चीज़ वैसे सेम चल रही है। टाइम अब 10:10 हो गया है, बट आई डोंट थिंक सो कि ये चीज़ें एंड होंगी अभी आधे घंटे से पहले। अंकित जी, आपको क्या लगता है ये चीज़ें अभी रुकेंगी? अभी नहीं, कम से कम ये आधे घंटे तो बिल्कुल चलना ही चाहिए। चलना ही चाहिए आधे घंटे तक। क्यों? क्योंकि लोग इतने उत्साहित हैं, कोरोना से मुक्त हो रहे हैं आज लगभग। अच्छा, आज मुक्त हो जाएंगे कोरोना से सब लोग? बिल्कुल बिल्कुल। चलिए देखते हैं कौन कितने मुक्त होता है। बट रियली बहुत अच्छा लग रहा है कि हर जगह लाइट्स जल रहे हैं। ओपा। तो आई होप आप लोगों ने भी अच्छे से सेलिब्रेट किया होगा ये कोरोना मुक्ति दिवस। तो दोस्तों, फाइनल में मम्मी के बोले मैं संग बजाना चाह रहा हूँ। लेट्स ट्राई। बहुत दिनों बाद बजाना चाह रहा हूँ, बजता है कि नहीं। बहुत परेशान है। कॉम्पिटिशन बजा लो, काफी लंबा बजा दे। उसके बाद मेरी बारी। स्टेमिना है उसके पास, बंदे का। तो ये लिटरली मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि पूरा इंडिया साथ में मिलकर इस चीज़ सेलिब्रेट कर रहा है। मैं आप लोग बोलूँगा याद देखो, हिंदू मुस्लिम कुछ नहीं होता, एक साथ रहो, सब खुश रहोगे। और सब एक साथ हैं। वही ना बोले, जो गवार फट लोग हैं हिंदुओं में या मुस्लिम, बस वही लेथन करते हैं हिंदू मुस्लिम। जो भी जेन्युइन हैं, जो भी वेल एजुकेटेड हैं, वो ये सब कांड नहीं करते। मेरे मोहल्ले में कितने मुस्लिम्स लोग हैं, उन्होंने भी दिया जलाया है। इट्स मैटर। चलो फिर मिलते हैं। with